हेलो फ्रेंड, राधे राधे सभी को। और मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ, आज मैंने बनाया था खीरे का रायता। तो मैंने किस तरीके से बनाया आप भी देख लीजिए। मेरे पास दही रखा हुआ था, तो मैंने उस दही को थोड़ा सा मिक्स करा। मिक्स करने के बाद मैंने कद्दूकस करा हुआ ये खीरा था, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया। और 1 चम्मच भुना हुआ जीरा और इसमें काला नमक ऐड कर दिया और इसको मैंने मिक्स कर दिया। और इतना अच्छा और टेस्टी रायता बनाया, बिल्कुल 5 मिनट से भी कम टाइम में बनने वाला, बहुत जल्दी बनने वाला रायता है ये। और कितना अच्छा बनाया, आप भी खाना बताना कैसा लगा, प्लीज़ बताना कैसा लगा।